हाँ, तो आज गुड मॉर्निंग में प्लान बना है पूर्वा फॉल जाने का, सतना के पास में ही है। ओके, थोड़ी दूर का ही रास्ता है, बट वो फॉल्स बोल रहे हैं सुंदर बहुत है। मैं पहले नहीं गया कभी, चलो देखते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं कैसा सीन रहेगा, क्या रहेगा, है ना। कल रात फूफा जी लोग आ तो गए थे, बट मैंने उसका कोई वीडियो नहीं बनाया था, सॉरी। एक्चुअली वीडियो बनाने के लिए मैं इतना था नहीं, क्योंकि रात भी ज्यादा हो गई थी और मैंने सोचा कि इतना फूफा जी लोग जयपुर से यहाँ तक का सफर तय करके आए हैं, तो डिस्टर्ब करना इतना सही भी नहीं है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मैं जो टी शर्ट पहना हुआ हूँ ये कल फूफा जी लेकर के आए हैं एज अ गिफ्ट। थैंक यू सो मच फूफा जी फॉर दिस गिफ्ट। और एक और मज़ेदार चीज़ है, आज हम सब लोग वो सारे आउटफिट कैरी करेंगे जो कल हम लोगों को एज अ गिफ्ट मिले हैं। तो आज फूफा जी के साथ और मैं, फ्रूटी, गोलू, गुड़िया दीदी, बिट्टू दीदी, टबू हुआ, टेनी हुआ, बस, और गोलू अगर मैंने नहीं बोला तो। हाँ, तो हम लोग सब लोग जा रहे हैं। गुड़िया दीदी, बिट्टू दीदी दोनों फूफा जी की बहनें हैं, साथ में आई हैं उनके। सो कॉन्ग्रेचुलेशन, अभी फूफा जी ने नई कार ली है और लेट्स गो। मेरी एज थी थोड़ा, आई नो, मतलब थोड़ा नॉन ऑफ योर बिजनेस। बाय। सब लोग मेरे नीचे वेट कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, चलो। भाई स्कूल, भाई भाई कुछ 60 किलोमीटर की दूरी पे ये जगह है पूर्वा फॉल्स, सतना से रीवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। समथिंग आपको 2 घंटे लग सकते हैं अगर आपको हैवी ट्रैफिक मिल रहा है तो। कुछ नॉर्मल ट्रैफिक या हल्का ट्रैफिक मिल रहा है तो आप 1.5 घंटे में भी पहुंच सकते हैं। रैश ड्राइविंग नहीं करने की ज़रूरत है, पहुंच जाएंगे बड़े आराम से। सीधे सीधे से ही रास्ता है, कोई बहुत ज़्यादा टर्निंग को इतना पूछना पाछने का नहीं रहेगा। गूगल आंटी सब बता देंगी। तो यार पहुंच गए पूर्वा फॉल्स, दिखाते हैं आपको यहाँ की लोकेशंस। नो वंडर इतनी सुंदर जगह इसको बोलते हैं ना, क्यों बोलते हैं फूफा जी। देख, दोनों बहनें लग रही है ना? तीनों ही लग रही है मेरे को तो फिर हम लोग को काहे छोड़े हो? जाओ, सब लोग चले जाओ भाई। छोटी देख के हम जो स्टोरी डालो तो जरा मुझे टैग करो। हाँ, मुझे भी यार, मेरे को नहीं आती स्टोरी बनानी। ये फट मत जाना अपने को। हाँ, हमारा पूरा घर चल रहा है। Let's go. So it was cool all the यार, इसको इस वाले वीडियो को नरेट करना पड़ेगा अलग से। ऐसे तो हो चुका है।
नहीं हो पाएगा। गोलू आएगा। यार बहुत प्यारा है। गोलू गोलू देवी जी इस साल मैं आयुष हूँ। यहाँ पे बहुत प्यारा है, पकड़ो। डिवाइड डिस्ट्रिक्ट में ये पूर्वा फॉल है, 60-65 मीटर का ये वाटरफॉल जिसमें तमता नदी बहती है। इसके बाद हम लोग अब जा रहे हैं चचाई फॉल्स। चचाई फॉल्स यहाँ से कुछ आधे पौन घंटे की दूरी पे रहेगा और बारिश का असर। रियलिटी ऑफ ख्वाबों के परिंदे। हम जा ही रहे थे और ये भैया हमें रेस करने के लिए उकसा रहे हैं। देखिए देखिए कैसे लोग हो गए आजकल ये कार वाले। हम रेस में ज्यादा खो गए थे। आए तो थे हम यहाँ पे बाकी के फॉल्स को शूट करने के लिए, मगर माल कहाँ है? वो है। VLOGIFY, subscribe, share, like. यो एवरीवन, पहुंच गया फाइनली घर। चेहरे के 12 बजे, आंखों में मम्मा खराब हो रही क्या? नहीं, थोड़ी बस ऐसे ही मोशन सिकनेस हो गया था। गोलू आया क्या? अभी नहीं। क्या हुआ? So let's end it now. End it now. Good night. Bye. आयुष्मान भाव, कुछ मेमोरेबल शॉट्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।